गंगा मैया की जय। श्री गंगा स्तोत्रम की रचना श्री आदि शंकराचार्य ने की थी। हिंदू धर्म में गंगा नदी सबसे पवित्र नदी है। जो भी व्यक्ति गंगा नदी के जल में स्नान करता है उसके सभी पाप धुल जाते हैं और उसे मृत्यु के बाद मोक्ष की प्राप्ति होती है। हिंदू धर्म में गंगा स्नान के साथ साथ गंगा आरती को भी विशेष महत्व दिया गया है। इस कारण गंगा घाट पर सुबह और शाम के समय माँ गंगा जी की भव्य आरती की जाती है। लेकिन जो लोग गंगा आरती में शामिल नहीं हो सकते हैं वह इस श्री गंगा स्तोत्र का पाठ अपने घर पर कर उसी पुण्य को पा सकते हैं जो गंगा आरती से प्राप्त होता है। गंगा स्तोत्र का नित्य पाठ विशेषकर कार्तिक मास में करने से व्यक्ति को मृत्यु के बाद मोक्ष की प्राप्ति अवश्य ही होती है। जो व्यक्ति इस स्तोत्र का पाठ नियमित रूप से करता है या सुनता है उसके सभी पाप नष्ट हो जाते हैं, साथ ही आत्मा को शांति प्राप्त होती है। श्री गंगा स्तोत्र बहुत ही मधुर और लय युक्त है। भक्ति भाव पूर्वक इसका पाठ करने से सभी तरह के पाप, शाप, ताप नष्ट हो जाते हैं, बुद्धि निर्मल हो जाती है और व्यक्ति जीवन मरण के बंधन से मुक्त हो जाता है। यदि कार्तिक मास प्रारंभ होते ही आप इस श्री गंगा स्तोत्र को नियमित रूप से सुनेंगे तो कार्तिक मास का समापन होते होते यह स्तोत्र आपको स्वयं याद हो जाएगा। फिर निश्चित रूप से आप आजीवन इस स्तोत्र को सामान्य घरेलू स्नान करते समय भी मन ही मन पाठ करते रहेंगे। आइए पतित पावनी माँ गंगा का स्मरण करें और पूर्ण श्रद्धा एवं विश्वास के साथ श्री गंगा स्तोत्र का पाठ श्रवण करें। माँ गंगा से अपने पापों से मुक्ति की प्रार्थना करें। देवी सुरेश्वरी भगवती गंगे त्रिभुवन तारिणी तरल तरंगे शंकर मौली विहारिणी विमले मममति रास्तां तव पद कमले। हे देवी गंगे, तुम देवगण की ईश्वरी हो। हे भगवती, तुम त्रिभुवन को तारने वाली विमल और तरल तरंगमयी तथा श्री शंकर के मस्तक पर विहार करने वाली हो। हे माता, तुम्हारे चरण कमलों में सदा मेरी मति लगी रहे। भागीरथी सुखदायनी मातस्तव जल महिमा निगमे ख्याता ना हम जाने तव महिमानम पाहि कृपामयी माम ज्ञानम। हे भागीरथी, तुम समस्त प्राणियों को सुख प्रदान करती हो। हे माता, वेद और शास्त्र में तुम्हारे जल का महात्म्य वर्णित भी है। मैं तुम्हारी महिमा को नहीं जानता। हे दयामयी, मुझ अज्ञानी की रक्षा करो। हरिपद पादे तरंगिणी गंगे हिम विधुमुक्ता धवल तरंगे दूरी कुरु मम दुष्कृति भारम कुरु कृपया भव सागर पारम। हे गंगे, तुम श्री हरि के चरणों की चरणोदकमयी नदी हो। हे देवी, तुम्हारी तरंगे हिम, चंद्रमा और मोती के समान सफेद हैं। तुम मेरे पापों का भार दूर कर दो और कृपा करके मुझे भव सागर के पार कर दो। तव जल ममलम येन निपीतम परम पदम खलु
तेन गृहीतं मातर्गङ्गे त्वय्यो भक्तः किल तं द्रष्टुं नयमः शक्तः। हे देवी, जिसने तुम्हारा जल ग्रहण कर लिया उसने निश्चित ही परम पद पा लिया। हे माता गंगे, जो तुम्हारी भक्ति करता है उसको यमराज भी नहीं देख सकते, अर्थात तुम्हारे भक्तगण यमपुरी में न जाकर वैकुंठ में जाते हैं। पतितोद्धारिणी जाह्नवी गंगे खंडित गिरिवर मंडित भंगे। भीष्म जननी है मुनिवर कन्ये पतित निवारिणी त्रिभुवन धन्ये। हे पतित जनों का उद्धार करने वाली जान कुमारी गंगे, तुम्हारी तरंगे गिरिराज हिमालय को भी खंडित कर देती हैं और बहती हुई सुशोभित होती है। तुम भीष्म की जननी और जाह्नवी की कन्या हो। पतित पावनी होने से तुम त्रिभुवन में धन्य हो। कल्पलतामिव फलिदां लोके प्रणमति यस्त्वां न पतति शोके। पारावार विहारिणि गंगे विमुख युवती कृत तरलापंगे। हे माता, तुम इस लोक में कल्पलता की भांति फल प्रदान करने वाली हो। तुम्हें जो प्रणाम करता है वह कभी शोक में नहीं पड़ता। हे गंगे, मानिनी वनिता के जैसे चंचल कटाक्ष वाली तुम समुद्र के साथ विहार करती हो। तव चिन्माता स्रोतः स्नातः पुनरपि जठरे सोऽपि न जातः। नरक निवारिणि जाह्नवी गंगे कलुष विनाशिनी महिमोत्तुंगे। हे गंगे, जिसने तुम्हारे जल में स्नान कर लिया वह फिर से मातृगर्भ में प्रवेश नहीं करता। हे जाह्नवी, तुम भक्तों को नरक जाने से बचाती हो और उनके पापों को हर लेती हो। तुम्हारा महात्म्य अतीव उच्च है। पुनर्सदंगे पुण्य तरंगे जय जय जाह्नवी करुणा पांगे। इंद्र मुकुट मणि राजित चरणे सुख दे शुभ दे भृत्य शरण्ये। हे करुणा कटाक्ष वाली जाह्नवी पुत्री गंगे, मेरे अपावन अंगों पर अपनी पावन तरंगों से उल्लसित होने वाली तुम्हारी जय हो, जय हो। तुम्हारे चरण इंद्र के मुकुटमणि से प्रदीप्त हैं। तुम सबको सुख और शुभ देने वाली हो और अपने सेवक को आश्रय प्रदान करती हो। रोगम शोकम तापम पापम हर में भगवती कुमति कलापम। त्रिभुवन सारे वसुधाहारे तोमसि गतिर्मम खलु संसारे। हे भगवती, तुम मेरे रोग शोक पाप ताप और कुमति का हरण कर लो। तुम त्रिभुवन की सार और वसुधा का हार हो। हे देवी, इस संसार में तुम ही मेरी एकमात्र गति हो। अलकानंदे परमानंदे कुरु करुणामयी कातर वंदे। तट निकटे
यस्य निवासः खलु वैकुण्ठे तस्य निवासः। हे दुखियों की वंदना देवी गंगे, तुम अलकापुरी को आनंद प्रदान करने वाली और परमानंदमयी हो। तुम मुझ पर कृपा करो। हे माता, जो तुम्हारे तट के समीप में वास करता है, मानो वह वैकुंठ में ही वास करता है। वरमिहनीरे कमठो मीनाः किं वा तीरे शरदः क्षीणाः अथवा श्वपचो मलिनो दीनिस्तः न हि दूरे नृपति कुलीनः। हे देवी, तुम्हारे जल में कच्छप और फिर मछली बनकर रहना अच्छा है। तुम्हारे तीर पर दुबला पतला गिरगिट बनकर रहना अच्छा है, या अति मलिन दीन चांडाल कुल में जन्म ग्रहण करना अच्छा है, परंतु तुमसे दूर कुलीन नरपति होकर रहना अच्छा नहीं। भो भुवनेश्वरी पुण्ये धन्ये देवद्रवमयी मुनिवर कन्ये गंगा स्तव मिममलम् नित्यं पठति नरो यः सा जयति सत्यम। हे देवी, तुम त्रिभुवन की ईश्वरी हो। तुम धन्य और पावन हो, जलमयी व मुनिवर की कन्या हो। जो प्रतिदिन इस गंगा स्तोत्र का पाठ करता है, वह संसार में निश्चय ही जय लाभ कर सकता है। येषां हृदये गंगा भक्तिस्तेषां भवति सदा सुख मुक्तिः मधुरा कांता पंझटिकाभिः परमानंद कलितल ललिताभिः। जिनके हृदय में गंगा के प्रति अचला भक्ति है, ये सदा ही आनंद और मुक्ति लाभ करते हैं। यह स्तुति परमानंदमयी और सुललित पदावली से युक्त मधुर और कमनीय है। गंगा स्तोत्रमिदं भवसारं वांछित फलदं विमलं सारं शंकर सेवक शंकर रचितं पठित सुखी स्तव इति च। इस असार संसार में उक्त गंगा स्तोत्र ही निर्मल सारवान पदार्थ है। यह भक्तों को अभिलाषित फल प्रदान करता है। शंकर के सेवक शंकराचार्य कृत इस स्तोत्र को जो पढ़ता है वह सुखी होता है, जो सुनता है वह सुखी होता है। इस प्रकार यह स्तोत्र समाप्त हुआ। इति श्रीमद् शंकराचार्य द्वारा रचित श्री गंगा स्तोत्र संपूर्ण। जय माँ गंगा।